सो व्हाट्स अप गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज मुझे एक थॉट क्लिक हुआ, ये जो सोशल मीडिया है गाइस, ये भी इट्स सेम लाइक नॉर्मल लाइफ, लाइक इफ आई डू एडिटिंग्स एंड ऑल दैट थिंग एंड पुट अ वीडियो, तो गाइस उसको एक या दो या तीन या 10 कितने भी मिलियंस बोलो गाइस, उतने मिलियंस व्यूज़ आ जाएंगे। बट वही अगर मैं ये एक नेचुरल सी वीडियो बनाता हूँ और इसको अपलोड करता हूँ गाइस, तो व्यूज़ रहेंगे 60, 70, 100 मैक्स टू मैक्स। तो गाइस ऑल आई वांट टू से इस प्लास्टिक वर्ल्ड में आई थिंक यू शुड सपोर्ट द ओरिजिनलिटी गाइस, बिकॉज एट द एंड नेचुरल चीज़ें रह जाती है और जो प्लास्टिक चीज़ें हैं वो गायब हो जाती है गाइस। सो दैट इज़ व्हाट आई हैव टू से। आई एम विद माय फैम सुल्तान